Welcome to the next class of business studies and the very new unit we are starting with this session. This is your unit 8. Unit 8, the very first topic from it's about controlling, right? Controlling, and in this session we will do its concept and importance. In the starting of the syllabus of this business studies, I discussed with you concept of management. एंड स्टूडेंट्स जो हमने प्रोसेस ऑफ मैनेजमेंट किया था उसमें क्या था प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग एंड द लास्ट कंसेप्ट और यू कैन से लास्ट फंक्शन इज कंट्रोलिंग सो दिस यूनिट 8 इज हुली बेस्ड ऑन दिस कंसेप्ट कंट्रोलिंग आप ये जानेंगे कंट्रोलिंग क्या होता है क्यों एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए इतना इम्पॉर्टेंट है और कंट्रोलिंग में बेसिकली क्या एक्शन परफॉर्म किया जाता है दैट वाई इट्स सो इम्पॉर्टेंट Of course, this is the last function, but without it, whole management process is incomplete. It gives completeness to that process of management. So, in this session, let's start with the very first, its concept. Sabse pehle concept samjhenge students. Controlling means comparing the actual performance of an organization. Kya hota hai control karna? कहते थे ना क्लास में जब टीचर कई बार जब बाहर कहीं जाना पड़ जाए टीचर को या देयर इज एनी स्टाफ मीटिंग तो क्लास के मॉनिटर को बोल दिया जाता है जस्ट कंट्रोल द क्लासरूम ओके इट मींस टू मेक डिसिप्लिन इन द क्लास टू चेक ईच एंड एवरी स्टूडेंट कि कोई मिसकंडक्ट या मिसबिहेवियर तो नहीं कर रहा है और कंट्रोलिंग में भी एक ऑर्गेनाइजेशन में यही होता है क्या होता है कंट्रोलिंग में ये चेक किया जाता है कि कोई भी फर्दर स्टेप या कोई भी मैनेजमेंट का प्रोसेस गलत तो नहीं किया जा रहा क्या कहीं पर कोई डिस्क्रिपेंसी तो नहीं है जिसकी वजह से बाद में बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाए कंट्रोलिंग में यू जस्ट कीप अ चेक यू जस्ट सुपरवाइज होल द प्रोसेस और लास्ट में आप पता करते हो कि क्या चीज़ गलत रही किस चीज़ की वजह से हम पीछे रह गए या फिर हमें क्या काम करना चाहिए था That's why controlling, my dear students, in itself a very, very important section because it gives a clear idea about the position of any management. Ki hamari market mein, business mein, hum kahan par hain, kya growth hamari chal rahi hai. Aur controlling se aap completely define kar sakte ho, bata sakte ho ki where a particular organization is lacking behind. So, let's start with first of all its definition and understand it carefully. Controlling means comparing the actual performance. Jo ek organization ne actual performance abhi ki hai with the dash performance. Kiske saath compare kiya jata hai? With the planned performance. Planning mein aapne yaad ho, jab maine planning karwaya tha, to planning mein kya hota tha? Ki ek organization ya wahan ke jo managers hain, wo pura action plan karte hain. Hai na? पूरा एक्शन प्लान करके चलते हैं कि हमें अब की बार क्या प्लानिंग करनी है क्या काम हमें निपटाने हैं कितने यूनिट्स को प्रोड्यूस करना है मार्केट में कितनों को बेचना है अब की बार एडवर्टाइजमेंट में नया क्या करना है प्लानिंग में आप सारी तरीके की चीज़ों को डिस्कस करते हो और कंट्रोलिंग में जब आपने पूरा प्लानिंग में वो वर्क कंप्लीट कर लिया लास्ट में आए तो उस पूरे वर्क को मेजर किया जाता है विद व्हाट जो आपने प्लान पहले से बनाया था बजट जो बनाया था सो कंपेयरिंग इज डन with actual performance of planned performance and then next thing is yahan yahi par aapki controlling definition complete nahi hoti hai then you have to take the corrective actions also if actual performance doesn't match with planned performance agar planned performance se actual performance bahut piche reh gayi hai ya match hi nahi kar paye aapne jo targets rakhe the wo achieve hi nahi kar paye to aapko sath mein tabhi ki tabhi turant corrective action bhi lena padega All right. Next is every organization aims to at achieving some goals, है ना? कुछ goals, target पहले से ही set कर दिए जाते हैं और सब organization उन्हीं को achieve करने के काम में लगी रहती है. So it is essential क्या ensure करना कि whether or not जो firm है is performing according to those predetermined goals or not जो आपने पहले से ही target set कर रखे हैं. क्या हमारी ऑर्गेनाइजेशन उन्हीं के अकॉर्डिंग चल रही है या नहीं क्या हम उसी पाथ पर आई एम सॉरी क्या हम उसी पाथ पर है या नहीं दैट इज व्हाट मैच हियर द नेक्स्ट इज कंट्रोलिंग कैन मिनिमाइज द डेविएशंस कंट्रोलिंग से आप जो भी जहां पर भी लैक कर रहे हो
लाइक दिस इज योर टारगेट, और अभी आपका जो प्लान परफॉर्मेंस थी वो अभी तक तो इसी वे पे थी, बट अभी सर्टेन क्या हो गया, चेंजेस आ गए, आप कहीं और जा रहे हो, योर डायरेक्शन इज नाउ डिफरेंट. सो जो ये डेविएशंस आई हैं, ये चेंजेस आए हैं, इन्हीं चीज़ों को चेक करना कंट्रोलिंग का काम है, और इनको कम करना भी बाई टेकिंग विच एक्शंस, करेक्टिव एक्शंस. टाइम पर करेक्ट एक्शंस लिए जाते हैं एंड डिसीजंस लिए जाते हैं, जो कि बहुत मदद करते हैं उस चीज़ को बेनिफिट देने में, आप अपनी बैक टू योर वे आ जाते हो. नाउ लेट्स डिस्कस आफ्टर डूइंग दिस कंसेप्ट. आई होप आपको कंट्रोलिंग का कंसेप्ट अच्छे से समझ में आया कि कंट्रोलिंग एक्चुअली में होता क्या है. नाउ सी व्हाट इज इट्स इम्पॉर्टेंस, क्या इम्पॉर्टेंस है कंट्रोलिंग की. आई नो यू ऑल कैन नाउ फ्रेम ऑल द पॉइंट्स योर सेल्फ, क्योंकि आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया है. सो जस्ट डिस्कस विद मी, द वेरी फर्स्ट इज कंट्रोलिंग इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस. बिल्कुल सही बात है, आई जस्ट टोल्ड यू कि यहाँ पर गोल सेट कर दिए जाते हैं, टारगेट्स पहले से ही सेट कर दिए जाते हैं, और उन्हीं टारगेट्स को अचीव करने में एक ऑर्गेनाइजेशन काम करती है. जब वो टारगेट अचीव हो गया, मीन्स येस यू हैव वर्कड हार्ड एंड यू हैव वर्कड ऑन द राइट वे. आपने कोई भी डेविएशन नहीं ली और प्लान्ड टर्म्स, प्लान्ड एक्शन के अकॉर्डिंग ही काम किया है. तो ये कंट्रोलिंग का ही काम होता है. कंट्रोलिंग आपको हमेशा उस डायरेक्शन में लेकर चलती है. नेक्स्ट इज जजिंग द एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड्स. मीन्स जो आपने स्टैंडर्ड सेट करे हैं ऑलरेडी, और अगर आप उन्हीं की तरफ जा रहे हो, तो इसका मतलब यू आर गोइंग ऑन एक्यूरेट वे, यू आर डूइंग योर जॉब वेरी राइट, है ना. तो जो स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं उनकी एक्यूरेसी ही चेक कंट्रोलिंग में होती है, कि कितना सही हमने अपने स्टैंडर्ड्स को रखा है. द नेक्स्ट इज कंट्रोलिंग हेल्प्स इन रिड्यूसिंग डैश ऑफ रिसोर्सेज. किस चीज़ की रिसोर्सेज में मदद करती है, वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज. कंट्रोलिंग हमें ऐसे डेविएशन से हटाती है और करेक्ट एक्शंस की तरफ लेकर चलती है, जिससे कि कोई भी हमारी प्रोसेस में गलती नहीं होगी. हम ऑलरेडी जो हमारे टारगेट सेट है उनकी तरफ बढ़ते जाएंगे, तो इससे क्या होगा, रिसोर्सेज जो वेस्ट हो रहे हैं, द लॉस वी आर फेसिंग अकरिंग, फाइनेंशियल लॉस और मटेरियल लॉस, दैट कैन बी मिनिमाइज्ड अप टू सर्टेन वे. ऑलराइट, नेक्स्ट इज इट इम्प्रूव्स एम्प्लॉई मोटिवेशन. ऑब्वियसली इफ ऑल द एम्प्लॉईज वर्क टूवर्ड्स द प्लान टारगेट्स and if they are going in the right direction, they will self motivated, they will get motivation automatically, they will work more harder and fastly to achieve those targets. Next, controlling ensures dash and discipline. Kis cheez mein is order and discipline. Ek organization mein kya proper order rehna hai, kaise aage badhna hai, kis time par kya kaam karna hai, at particular time what is the requirement, ye sab jo cheeze controlling mein ही हमें सिखाती है, और एक डिसिप्लिन मेंटेन करने में हेल्प करती है. बिकॉज कंट्रोलिंग से यू चेक व्हाट्स योर परफॉर्मेंस इज एंड हाउ यू हैव टू एक्ट अकॉर्डिंग टू द प्लान परफॉर्मेंस. राइट, द लास्ट इंपॉर्टेंस इज इट फैसिलिटेट्स बेटर कोऑर्डिनेशन. इफ यू वर्क अकॉर्डिंग टू द सेट टारगेट्स, जो आपने टारगेट सेट करे हैं, और अगर आप सब मिलकर उसी टारगेट की तरफ वर्क करते रहोगे, मतलब आप कोऑर्डिनेशन के साथ चल रहे हो, सबके साथ मिलकर चल रहे हो, cooperation will be there and a group effort will automatically leads to you to the success. Right, so with this importance is over and I hope aapko concept bhi acche se samajh mein aaya. Controlling is very very important topic. Stay tuned for the next one. In next we will see what is how the controlling is related to plan. Till then, have a good day. Thank you.